हेलो गाइस, वेलकम टू माय ब्लॉग। जैसे आप देख रहे हैं कि अभी हम लोग जा रहे हैं आदि योगी। आपको थंबनेल देख के पता ही चल चुका होगा। ये हमारा फर्स्ट ब्लॉग है जो हम हमारी इस धन्नों के साथ स्टार्ट कर रहे हैं बनाना। देखते हैं कैसा बनता है ब्लॉग। अभी हम लोग बेंगलोर में हैं, बेंगलोर से जा रहे हैं चिकबुलापुर। चिकबुलापुर करीब पड़ेगा 85 टू 90 किलोमीटर, काफ़ी दूर है। देखते हैं। लिंक रोड है जो हमें पहले यशवंतपुर जाएंगे, यशवंतपुर से होते हुए चिकबलापुर जाएंगे। बीच में नंदी हिल भी पड़ता है, हम दिखाएंगे रास्ते। मैसूर मेट्रो स्टेशन है। मेट्रो भी नहीं दिख रही एक भी। ये देखिए, यहाँ पे देख सकते हैं आप बेंगलोर यूनिवर्सिटी, इंटरनेशनल एयरपोर्ट, तुमकुर रोड, मागड़ी रोड, बहुत सारे रोड ही रोड है। ये क्या बिक रहा है? संतरे। 40 रुपए किलो संतरे इन बेंगलोर। गाइस, जो भी वीडियो देख रहे हैं वो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों में। मैं आपका अपना विकास। सिर्फ हमारे नाम में विकास है और कहीं विकास नहीं हो रहा है। गाइस, आदि योगी दो है। एक तो यहाँ चिकबलापुर में है और एक कोयम्बटूर में है। अगर गाइस आप कम बजट में ब्लॉग स्टार्ट करना चाहते हैं तो कोई टेंशन की बात नहीं है, मैं अभी आपको एक्सप्लेन करूँगा। इसके अंदर आपका एक एंड्रॉयड फ़ोन रहना चाहिए। एडिटिंग करने के लिए प्ले स्टोर पे बहुत सारे ऐप हैं। वीएन है, पावर डायरेक्टर है, बहुत सारे ऐप है जिनको आप एडिटिंग में यूज़ कर सकते हैं। हम हमारा वीडियो तो पावर डायरेक्टर से ही एडिट करेंगे। उसका आप हैक वर्जन ले सकते हैं क्रोम से। फ्लिपकार्ट पे माउंट जो हेलमेट को अटैच रहता है वो ले सकते हैं। 300 या 400 में समथिंग आ जाता है। आप वो चीज़ भी लेके आप ब्लॉगिंग स्टार्ट कर सकते हैं। हमने भी ज़्यादा कुछ नहीं किया है। और ये माइक के लिए आप एक एयरफोन ले लीजिए, वायर वाला। आप अगर ब्लूटूथ से कर रहे हैं तो ब्लूटूथ से क्या होगा कि नॉइज़ बहुत ज़्यादा आएगी वीडियो में। वायर में क्या होता है, उसको हेलमेट में जहाँ पे आपका मुंह रहता है वहाँ पे आप उसको लगा दीजिए, क्योंकि आप जो चीज़ भी बोलेंगे वो डायरेक्ट माइक में कैच होगा तो आपके वीडियो में साथ में प्ले होगा। गाइस, अभी तक तो ये हम लोग का फर्स्ट वीडियो है। अभी तक तो चैनल भी नहीं हम लोग ने क्रिएट किया है कि चैनल का क्या नाम रहेगा क्या नहीं। सोचेंगे, कुछ अच्छा ही नाम रखेंगे। अब बस दिल में था कि ब्लॉग स्टार्ट किया जाए महादेव के दर्शन से, तो हमारा यही पहला ब्लॉग है। हाँ, ओवर स्पीडिंग तो बिल्कुल ना करो। करो, दिल खोल के करो, पर खुले रोड पे करो। यहाँ पे देखो हम खुद स्लो चल रहे हैं क्योंकि क्राउड भरा एरिया है। अभी हम नियर बाय हैं यशवंतपुर के, यशवंतपुर पहुँचने वाले हैं। सारी पब्लिक हम लोग को नोटिस कर रही है, बहुत सारी पब्लिक। कर क्या रहे हैं इन लोग? अब क्या किया जाए, सस्ता जुगाड़ है। फाइनली गाइस, अभी हम लोग यशवंतपुर पहुँच चुके हैं। वहाँ पे आगे सिग्नल है, सिग्नल से फिर राइट लेंगे तो आगे मेट्रो स्टेशन है, यशवंतपुर मेट्रो स्टेशन। ये देखिए, आप यहाँ से कहाँ कहाँ जा सकते हैं। तुमकुर, तुमकुर जाना रहेगा, आप यहाँ से लेफ़्ट लीजिए, राइट लेंगे कोलार, फिर राइट साइड से हैदराबाद। बहुत सारी जगह जा सकते हैं। गाइस, फाइनली सिग्नल ओपन हुआ। ये देखिए, आप सामने देख सकते हैं यशवंतपुर मेट्रो स्टेशन। बेंगलोर फेमस है ट्रैफिक की वजह से। आप गाइस देख सकते हैं कितना ट्रैफिक रहता है यहाँ पे। रोड का काम होना चाहिए। कमेंट करो गाइस लोग, रोड का काम होना चाहिए कि नहीं बेंगलोर में। ये यशवंतपुर एरिया है। जितने ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट आएंगे उतने जल्दी काम होगा यहाँ का। तो बहुत लोग बोल रहे होंगे कि सोचते होंगे कि कमेंट करने पे मैं नहीं बनवाऊंगा। भाई, मेरी गवर्नमेंट थोड़ी ना है। ना ही हमारे चाचा विधायक हैं। अपने आते ही सारी ट्रकें एक साइड हो गई। ये होना चाहिए दहशत जिंदगी में। ओए ओए की कुड़ियाँ क्या कहना, ओए ओए की कुड़ियाँ क्या। ये देखिए, पापा की पड़ियाँ। अभी हम लोग ने इकबाल क्रॉस कर दिया है। चिकबलापुर देख रहे हैं, 48 किलोमीटर है अभी। अगर गाइस आप ये ब्रिज पे एक बार गाड़ी चढ़ा दिए, कुछ नहीं तो अप्रोक्स
20 या 30 किलोमीटर का ये ब्रिज है। इस ब्रिज पे गाड़ी चढ़ाने से पहले आप ध्यान रखिए कि आपकी गाड़ी में पेट्रोल रहना चाहिए। अगर आपके गाड़ी का पेट्रोल खत्म हो गया तो आप पैदल भी इस गाड़ी ब्रिज पे रुक नहीं सकते, क्योंकि इस पे गाड़ियां इतना तेज चलती हैं कि कुछ कहा नहीं जा सकता। इस साइड जो लेन में अभी हम चल रहे हैं, एक छोटा लेन है, यहाँ पे सिर्फ बाइक हुआ, रिक्शे हुए, स्कूटी हुई, ये सब लेके जा सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे एक छोटा सा इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, ये भी प्राइवेट एयरपोर्ट। अपना जिसके पास जेट रहेगी यहाँ पे उतर सकता है भाई। अगर आपको पूरे बेंगलोर का टूर करना है तो आप यहाँ से इस एयरपोर्ट से बुक कर सकते हैं फ्लाइट। देख रहे हैं गाइस, ब्रिज खत्म होने का नाम नहीं ले रहा है। करीब हम लोग 5 to 10 मिनट से चल रहे हैं कंटिन्यू इस ब्रिज पे। तो सोच लीजिए, जब भी आप चिकबल्लापुरा जा रहे हैं बेंगलोर से, इकबाल क्रॉस करने के बाद ये ब्रिज स्टार्ट होती है, उसके पहले आप अपने गाड़ी का पेट्रोल ले लें। तो गाइस आप सामने देख सकते हैं आदि योगी का पोस्टर लगा है, हम पहुंच चुके हैं। यहाँ से एंट्रेंस है, यहाँ से एंट्री होती है मस्त वाली। पर यार मार्केट अच्छा लग रहा है, कुछ ज़्यादा ही खाने पीने की चीज़ें हैं यहाँ पे। नारियल पानी बिक रहा है। पर पब्लिक हमें देख रही है, पता नहीं क्यों देख रही है, पर देख रही है। आइडिया नहीं क्यों देख रही है। सस्ता जुगाड़ वाला ब्लॉगिंग हो रहा है तो देखेगी पब्लिक भाई। ये जितनी सारी गाड़ियां आ रही हैं रिटर्न, ये सब लोग दर्शन करके वापस आ रहे हैं आदि योगी से। मतलब नहीं, अगर आप आओ तो यहाँ पे इवनिंग जरूर रुको, नहीं तो कुछ मतलब नहीं आके, अगर जब तक आप लाइटिंग वाला प्रोग्राम नहीं देखेंगे। आ रहे हो तो लाइटिंग वाला प्रोग्राम जरूर देखिए। ये लेफ्ट, ये गांव के अंदर अंदर होते हुए गया है क्या रास्ता? गाइस चेक इट, ये तो पूरा ऐसे हमारा भी गांव है। एक छोटा टाउन है ना, इसकी वजह से, और कुछ नहीं। अच्छा, यहाँ से दो पार्ट कर दिए हैं एक। वो बादलों के बीच से ना। हाँ। कैमरे में नहीं आएगा, नहीं तो। मुझे चढ़ गया भगवा रंग रंग, मुझे चढ़ गया भगवा रंग। सीनरी मस्त है, कितने अच्छे अच्छे व्यूज हैं। फोटो शूट के लिए, कपल फोटो शूट कुछ भी कर सकते हैं यहाँ पे। अभी मेन गेट काफी दूर है यहाँ से गाइस, ऐसे ही गोल गोल चलते रहो। काफी दूर है। हम्म, ऐसे ऐसे नमूने होते हैं गाइस। देख रहे हो पीछे हमें थूक रहा है।
अभी उतार के पेल देंगे, हम लोग को हल्के में लेता है। लगता है कोई कार वार आ रही है साइड से, क्या फंस चुकी हैं गाड़ियां दो दो। हम लोग यहाँ से आए हैं एक आध बार, बहुत टाइम हो गया, अभी तो पता नहीं रोड बना है कि नहीं बना है अभी तक, क्योंकि देखिए तो दोस्त, एंट्री गेट आपको दिखता रहेगा वहाँ पे, वो एंट्री गेट दिखा है, एंट्री गेट वो है आदि योगी का। अभी भी यहाँ पे, हाँ अभी भी यहाँ पे काम चालू है। ये देखिए यहाँ से एंट्री होती है। बहुत ट्रैफिक लगी पड़ी है। वाओ, रोड बन चुका है गाइस, काफी अच्छा रोड बना है। यही है एंट्रेंस। हर हर महादेव। एंट्री ले चुके हैं अभी हम लोग, यहाँ से ज्यादा नहीं, थोड़ा सा ही अंदर जाना पड़ता है गाइस। वाओ, मैं लास्ट टाइम आया था तो ये रोड नहीं बने थे, अब पता नहीं रोड पूरा बन गया है कि नहीं। देखते हैं, रोड तो काफी क्यूट बना है, काफी ज्यादा क्यूट रोड है। वाओ, क्या सीन है। वाओ, रोड सो ब्यूटीफुल। बर्थडे सेलिब्रेट हो रहा है। हाँ, छोटा ओयो। काफी अंदर है मेन रोड से। मुझे तो डर लग रहा था कि रोड नहीं बना रहेगा, पर रोड तो इतना अच्छा बन गया है कि पूछो मत। एक्सप्रेस वे फेल है इसके आगे। पर ऐसा लग रहा है जैसे गोल गोल रानी क्या चाहिए। पैसा चाहिए। कब से गोल गोल चले जा रहे हैं, चले जा रहे हैं। रुके क्या कहीं फोटो के लिए? यहीं कहीं चढ़ाऊं क्या? नहीं, वो वहाँ का अपना मेन। मेन क्योंकि सूरज ढलने वाला है गाइस, तो आधी हुई कि फोटोज नहीं सही आएंगे फिर, तो आप लोग कमेंट करेंगे कि वीडियो में क्वालिटी नहीं है, ऐसा है वैसा है। तो हम लोग हमारी तरफ से पूरी क्वालिटी देना चाहते हैं वीडियो में। अपना मेन क्या है यहाँ आने का मकसद कि ब्लॉग। देखिए स्कूल के बच्चे भी आते हैं यहाँ पे। देखिए, अब कौन सा स्कूल है पता नहीं, पर ट्रिप आई थी।
गाइस देखिए वहां बैठे हैं हमारे महादेव, हल्के हल्के दिखने चालू हो गए हैं। अभी भी हम काफी दूर हैं पर यहाँ से देखिए आपको दिखते रहेंगे। वाओ, अभी भी हमें वहां पे जाना है, काफी दूर जाना है, गोल गोल रास्ते को करते हुए। ये पे पार्किंग है, यहाँ पे गेम भी है, 12D गेम चलता है। ये मार्केट है। SLV हमारे घर के पास SLV है, वो यहाँ पे भी अपना शॉप ओपन कर दिया लगता है। वो बड़ा फॉग हुआ पड़ा है, धुआं धुआं। अरे यार ये तो यहाँ पे वो लेता है, बाइक पार्किंग 20 रुपए, पर हमारे पास तो कैश नहीं है। फोन पे लेगा मे बी, भैया फोन पे, फोन पे। हाँ भैया कैश तो नहीं है, देखिए ना। हाँ उसके पास। हुआ फाइनली। पार्किंग का 20 रुपीज़ लगता है यहाँ पे, आप पार्क कर सकते हैं बाइक। कार का 30 रुपीज़, बाइक 20 रुपीज़, हर का अलग अलग रेट है। यहाँ से एंट्री गेट है। यहाँ पे गाड़ियाँ पार्क कर सकते हैं गाइस, कभी भी आइए गाड़ी पार्क कीजिए। फाइनली पहुँच गए।